नमस्कार दर्शक बंधु, मैं सोमेन। तो आज जो है कि इस वीडियो में आप सभी दोस्तों को दिखाऊंगा मैं जो ये केज बनाया था। तो इस केज के लिए जो है कि दरवाज़ा बनाना है। जो दरवाज़ा बनाना मैंने वीडियो में नहीं दिखाया, आज वो दिखाएंगे। इसको काट के दरवाज़ा बनाएंगे। उसके लिए जो जो हम लोगों को औजार चाहिए सब मैं लेके आया। एक चाहिए मोड़ने के लिए नोज प्लस, कटर, नॉर्मल वाला प्लस। तो कुछ एक्स्ट्रा जाली चाहिए होगा, जब काटेंगे छोटा पड़ जाएगा इसलिए। तो चलिए काटते हैं। और आप दोस्तों के रिक्वेस्ट पे ये जो है कि एक्स्ट्रा GI वायर, ठीक है, इसको दे के मैं दरवाज़ा बनाऊंगा। ठीक ऐसा, ठीक है, सेम इस तरीके का दरवाज़ा बनाऊंगा बर्ड्स के केज के लिए। तो चलिए दिखाते हैं आप लोगों को। आशा करते वीडियो पसंद आएगा। तो देखते हैं, देखिए मैं कैसे बनाता हूँ इस तरीके का दरवाज़ा। मतलब नॉर्मल एक जाली के अंदर ये GI का जो रॉड है ये सिंगल जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इसका यूज करते हुए। ये देखिए फ्रेंड्स, ये सब कुछ काटना जो है ही हो गया है। अब चलिए एक्स्ट्रा जो GI मैंने रखा था यहाँ पे, तो इसको सेम तरीके से काटेंगे और इसको यहाँ फिट करेंगे। उससे पहले ये GI वायर का यूज करेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो ओके फ्रेंड्स, फर्स्ट जो है कि इसे आपको सीधा कर लेना होगा, एकदम सीधा तरीके से, ताकि आपको ये जो जाली है, ठीक है, ये जाली मैंने काटना हो गया। इसके अंदर जब ये सीधा बैठेगा तो ये सीधा पार्ट एकदम सीधे तरीके से बैठना चाहिए। तो ये थोड़ा सीधा में आप देख सकते हैं, देखिए ये थोड़ा इस तरीके से सीधा में है। तो इसको सीधा करना होगा अच्छी तरीके से। इसको सीधा करते एकदम सीधा चाहिए पूरा। ऐसा सीधा मेरा नहीं हो, सीधा मेरा हो नहीं चलेगा। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये जो है कि इस तरीके से एक मैंने मोड़ा हो गया है। फिर दूसरे साइड से मोड़ के आप लोगों को दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इसको ठीक है, एकदम सीधा सीधा ये लगाना हो गया है। ये देखिए मैंने बैंडिंग कर आप लोगों को। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप लोग, इस तरीके से पूरा राउंड ऐसा लेते लेते, ठीक है। यहाँ पे भी बैंडिंग की है और इसको यहाँ से बनाएंगे, जो कि अब आपको जो लॉक को मतलब कि होल्ड करने में सहायता करेगा ये पूरा, ठीक है। दिखाते हैं मतलब किस तरीके से ये सहायता करेगा।
Invincible. तो फ्रेंड्स ये जो है कि आप देख सकते हैं पूछ आपको इस तरीके से ये बनाना पड़ता है, ठीक है। और हर एक एंगल से जो GI का मैंने ये लेस लगाया है, देख सकते हैं। और इधर को थोड़ा काट लिया है मैंने, ताकि ये मतलब कि दरवाजे का मतलब ये कब्जा जिसे हम लोग बंगले में बोलते हैं उसका काम करेगा ये। तो उसको मोड़ते हैं थोड़ा सा, तो जितना हम लोगों को ज़रूरत है उस हिसाब से, ठीक है। जितना ज़रूरत है उस हिसाब से उसको मोड़ना करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरा जो बनी है रैबिट वो चिल कर रहा है इस समर के दिनों में। तो यहाँ पर जो है कि हर एक पॉइंट को मैंने मोड़ दिया ऊपर की तरफ, मतलब यहाँ पे अगर आप हाथ देंगे ऐसे तो ये कुछ छिलने का चांस नहीं है। और ये कुछ इस तरीके से मैंने बनाया है, ये देखिए। और हर एक पॉइंट में एक से GI यूज करके ये बनाया है। और यहाँ पे इसको सेट करके लगाते हैं, मतलब कौन से साइड में ये पेस्ट होगा वो देखना पड़ेगा। ये देखिए मैंने यहाँ पे लगाया है, इसको थोड़ा टेढ़ा मेरा हो गया है, थोड़ा तो सामने करना पड़ेगा इस हिसाब से। तो उस हिसाब से करते हैं सामने। और ये देखिए एकदम परफेक्टली लग चुका है, ठीक है। और ये थोड़ा नीचे खाली है तो इसको थोड़ा नीचे करेंगे, एकदम नीचे थोड़ा सा ही बस। यहाँ पर भी एकदम सेट हो चुका है। और ये जो जगह है यहाँ पर भी एकदम सेट, यहाँ पर भी सेटिंग, यहाँ पर भी सेटिंग, और यहाँ पर भी अच्छी तरह से ये बैठा है। तो इसको ऐसे आप लोग मतलब कि आराम से खोल सकते हैं और लगा सकते हैं, ये देखिए। तो चलिए अब यहाँ पे कुंडी बनाएंगे, ठीक है, वो भी दिखाते कैसे बनाना है आप लोगों को। तो फ्रेंड्स ये देखिए आपको इस तरीके से बनाना पड़ेगा जो मतलब कि लॉक टाइप होगा, ठीक है। और एकदम मोड़ के इसे मतलब एकदम तैयार करना होगा आप लोगों को, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से बनना पड़ेगा। सीधा कर लेते हैं, ठीक है। चलिए लगाते हैं। यहाँ पर देखिए ये जो है इसको यहाँ पे ऐसे सेट करना होगा सब लोगों को, ठीक है। ये ऐसे यहाँ पे सेट होगा। ठीक है। इसलिए पूरा कंप्लीट करने के बाद आप लोगों को दिखाते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो है कि ये जगह तैयार हो गया है। और जस्ट एक एल टाइप आपको करना है ऐसे इसको लगाने के लिए, ठीक है। अब ये सीधा जाएगा ऐसे। और ये यहाँ पर एक मैंने एक्स्ट्रा रॉड लगा दिया है, यहाँ पर ये बाइंडिंग हो जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा टेढ़ा है, इसको थोड़ा सीधा करने के उसके बाद आप लोगों को दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग जो है कि देख सकते हैं फाइनली जो है कि ये केक बन के तैयार हो गया है, मतलब फ्रिज का ये दरवाज़ा। और इसको जो है कि ऐसे सेट किया है, ये है लॉक। थोड़ा सा हम लोग फर्स्ट टाइम ये काम किया हूँ तो थोड़ा सा ये है, बाकी सब ठीक ठाक है, बढ़िया है। तो इसको यहाँ पे ये देखिए ये जो एल टाइप लॉक है मैंने यहाँ पे लगाया है, एक एक्स्ट्रा रॉड दिया यहाँ पे, ठीक है। तो और यहाँ पे जो है कि इतना लंबा एक एल टाइप बनाया है और इसको यहाँ पे ऐसे, ठीक है। बढ़िया सिंपल तरीके से, एकदम सिंपल, कोई भी बच्चा भी खोल सकता है। और ये इजीली ये जो डंडी है ये इजीली पूरा राउंड 360 एंगल
सॉरी 90 डिग्री से पूरा ही घूमता है पूरा ही ये। ठीक है भाई, सब सिंपल एकदम, कोई भी हार्ड वाली जगह नहीं है कि यहाँ पे चल रहा है, यहाँ पे लॉक हो रहा है दरवाजे को। ठीक है, एकदम सिंपल। और ये भी एकदम बढ़िया, एकदम आसानी के साथ ये घुमा के आपको यहाँ पे इसको लगा देना है। ठीक है, तो आशा करते हैं कि वीडियो आप सभी दोस्तों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा, और पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। कैसा लगा लोग जरूर कमेंट कीजिएगा, और कोई भी जगह देखिए छोटा नहीं है, सब एकदम मैंने बराबर से इसको फिट किया। बड़ी आसानी से खुल जाता है और बड़ी आसानी से ये लॉक भी हो जाता है।